हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग इसकी। इसे मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करवाया है। आपको इसकी एमआरपी दिखाता हूँ, 264। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको ऑर्डर करवाया अपने कैमरे के लिए। इसमें है BNC कनेक्टर। तो देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें मिली हैं। हर बार की तरह हम इससे करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो अब काटते हैं इस बॉक्स को और देखते हैं क्या इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको कट कर दिया। इसको रखते हैं साइड में, इसको निकालते हैं बाहर। तो फ्रेंड्स, ये फेंकते हैं। और ये है वो कनेक्टर। तो मुझे इसमें 5 कनेक्टर मिले हैं, BNC कनेक्टर 1 2 3 4 5। तो फ्रेंड्स, इस रैपर को भी खोलते हैं। बबल रैप है, बहुत बुरी हालत में। तो फ्रेंड्स, ये है वो। तो फ्रेंड्स, ये रहा वो कनेक्टर। पैकेट को खोलते हैं। और कुछ भी नहीं है इसके अंदर, कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये है वो कनेक्टर। फ्रेंड्स, आपको दिख ही होंगे। तो फ्रेंड्स, इस बॉक्स में ये चीज़ें मिली हैं। आपको दिख रहा होगा, ठीक से दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, यही थे इसमें, ये 5 कनेक्टर। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू।